बरगढ़ सहर में मातिछंती कफ सिरप माफिया आज अबकारी अधीक्षक शिवन नायक निर्देश में सहर विजय साहू घरे चढ़ाऊ कर 325 बोतल एस्कफ सिरप जबत कर टीम घटनार अभियुक्त को गिरफ्त कर कोर्ट चालान कर अभियुक्त निकटू गोटे मोबाइल फोन और 8,100 नगद टंका जबत कर सूत्र खबर पाई आज आम सकाल समय बरगढ़ म्युनिसिपालिटी एरिया तड़ीपड़ा रेड कर जनक पाखर आम 325 बोतल कफ सिरप जबत करूँ एवं यही सब केस आम विजय साहू नामक जन व्यक्ति को गिरफ्त करूँ।